नमाज़ पढ़ते हुए अगर नमाज़ की हालत में छींक आ जाए, तो क्या अल्हम्दुलिल्लाह कहने से नमाज़ टूट जाएगी? और क्या नमाज़ी को नमाज़ में छींक आने पर अल्हम्दुलिल्लाह कहना चाहिए? तो जवाब ये है कि वैसे तो नमाज़ी को अगर नमाज़ के दौरान छींक आ जाए तो अल्हम्दुलिल्लाह नहीं कहना चाहिए। अलबत्ता अगर उसने नमाज़ पढ़ते हुए छींक आने पर अल्हम्दुलिल्लाह कह दिया, तो इससे उसकी नमाज़ ज़ाय नहीं होगी, नहीं टूटेगी।